ओके ओए फ्रेंड्स गुड इवनिंग में अभी आप देख रहे हैं अभी लोग होगा सब लोग ठीक होंगे। बाकी भाई अभी पिज़्ज़ा खाने का मन कर रहा था, सो वही मैंने बोला वही घर वालों को भाई पिज़्ज़ा खाना है। सो वही सारे जा रहे हैं पिज़्ज़ा खाने के लिए। पॉइंट तो मैं सीरियसली जा रहा हूँ, देख सकते हैं। तो भाई आपको भाई बैठ के मिलता हूँ वहाँ पे बैठ के। अरे भैया तो भाई हम पहुँच चुके हैं भाई हंगरी पॉइंट। तो वही फ़ोन लेके बैठ गया मेरा। तो वही पिज़्ज़ा करते हैं ऑर्डर और फिर वही इंजॉय करते हैं उसको। तो भाई ये देखो भाई आपको मैं लुक चेक करवाता हूँ हंगरी पॉइंट की बिलासपुर वाले। ये देखो और लुक भाई यहाँ पे हम बैठते वगैरह जैसे यहाँ पे बैठ सकते हैं। और इसके भाई नीचे भी फ्लोर है। ये देखो भाई यहाँ से दिखता है बस रोड अपना बिलासपुर वाला माठखेरा रोड। तो अभी फ्रेंड्स अपना आ चुका है पिज़्ज़ा। देखो भाई इसको बहुत जल्दी तो हो भाई कोक लेके बैठ गया। और भाई पापा भी स्नैप पे लग रखे हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैंने टेस्ट करा भाई काफ़ी भाई सही बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा यम्मी है भाई ये। तो फ्रेंड्स खाना पीना हो चुका है भाई, अब चलते हैं घर। भाई पेट पूजा हो चुकी है भाई, अब देख सकते हैं। सब घर चलते हैं यहाँ से भाई। अगर भाई कोई गिर गया ना कोई बचना तो भाई नामुमकिन है भाई, देख सकते हो भाई। ये देखो भाई भाई जा पिज़्ज़ा भाई हम जा पिज़्ज़ा पे गए थे और हंगरी पॉइंट भाई वहाँ पे है उधर। मिस्टेक हुआ भाई, जा पिज़्ज़ा पे गए थे हम। बैठते हैं अब। अरे भाई क्या कर रहा है? अरे उधर हो यार, मैं उत्ते बैठ जाना ही भाई साहब। यार लेट रहा भाई, लेट ही लगा रहा है की करने यहाँ लेटे भाई लेट रहा। और भाई हम भाई जा पिज़्ज़ा पे गए थे भाई, मिस्टेक हो गई भाई मेरे से। भाई हंगरी पॉइंट है बट भाई वो जा पिज़्ज़ा है। और भाई लोकेशन भाई आ रही थी हंगरी पॉइंट, सो वही जा पिज़्ज़ा था। न्यू पिज़्ज़ा पॉइंट। अरे जा पिज़्ज़ा था भाई, ऊपर भी वो भी उत्ते लिखे है। सो भाई काफ़ी टेस्टी था भाई जा पिज़्ज़ा भी। और हमने भाई हंगरी पॉइंट भी ट्राई करा बट हंगरी पॉइंट से ज़्यादा जा पिज़्ज़ा तगड़ा है भाई। घर। और अभी भाई पिज़्ज़ा भाई बहुत टेस्टी था। अभी घर आ चुके हैं। अभी फिर से भाई वीडियो बना के देनी है गेमिंग की। और बहुत काम भाई, एडिटिंग भी करनी है अभी। और इससे देखो भाई ये देखो, ये तो भाई मेन कैरेक्टर है हमारे ब्लॉग का। ये देखो भाई, तो छोटा वाले से मिलवाता हूँ आपको। ये देखो भाई, भाई ये बड़ा हो गया थोड़ा, शैतान हो गया, खेलने लग गया। ये देखो आ गया मेरे पास चुपड़ा खाने। तो फ्रेंड्स अभी भाई कितना बना भाई गेमिंग की वीडियो शूट कर रहा है, आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो भाई वही हंस रहा है। ओए गेमिंग पे फोकस दे, गेमिंग पे अपनी गेमिंग पे फोकस दे। अरे रुक जा, बंदा आ गया। इधर शूट चल रहा है कीरत का।
भाई भाई जीत गया भाई, खुशी मना रहा है बेचारा भाई, जीत गया। 5 हो गए हमारे। ये देखो भाई, जैसे भाई इसको मैं लेता हूँ ना हाथ में, भाई यार गुर गुर करता है। वो ट्रेंड चला पुंगर ओकी बोलते हैं, ओकी ओ बुझो ओकी ओए भाई साहब। तो अभी भाई कहते भाई अपनी जो वीडियो शूट कर रहा है भाई, मैं उसको भाई सिनेमैटिक शूट लेता हूँ, वो भाई आप इंजॉय करो। तो भाई मैं अभी मैं लेट चुका हूँ भाई, कहता अपनी वीडियो शूट हो चुका है। सो भाई कहते जो है भाई फाइनली जीत चुका है भाई, देख सकते हैं आप भाई, काफ़ी देर के बाद बेचारे का बुझा हो चुका भाई। तो भाई व्लॉग से ज़्यादा भाई एडिटिंग होती है गेमिंग की। तो भाई इसका जो शूट है कंप्लीट हो चुका है भाई। सो भाई आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय बाय। सो फ्रेंड्स, ये वो लोग गेम प्ले करते आई होप गाइस ये वाला लोगों का अच्छा लगा, लाइक सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।